जय श्री राम व्यूअर्स, कैसे हैं? क्या आपको पता है आज कितनी बड़ी हवाई क्रांति का दिन है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उन दो भाइयों की जिन्होंने पूरी दुनिया के उड़ने के सपने को पूरा किया है। जी हाँ, उन 17 दिसंबर 1903 आज ही के दिन राइट ब्रदर्स, जिल्वर राइट और ऑलवेन राइट ने दुनिया की पहली सफल नियंत्रित संचालित हवाई जहाज की उड़ान भरी थी, जिसका नाम उन्होंने राइट फ्लायर रखा था। जिसमें ऑरविल ने उत्तरी कैरोलिना के किट्टी होम में सफल उड़ान भरी थी और करीब बोला जाता है 120 फीट दूर ये पहला हवाई जहाज गया था, जिसे 12 सेकंड तक हवा में उड़ाया गया था। और इस उड़ान ने पूरी दुनिया में हवाई जहाज के क्षेत्र में क्रांति ला के रख दी। और आज आप और हम सब हवाई यात्रा इस कलयुग में उसी से करते हैं। ऐसी ही नई नई जानकारियां जानने के लिए, विज्ञान से जुड़े रहने के लिए फॉलो करें और सब्सक्राइब करें डी यूनिवर्स।